आप लोगों का स्वागत है आज एक क्लास में। आज आप लोगों को बताएंगे हम हिंदी टाइपिंग कैसे करेंगे। हिंदी टाइपिंग हम दो माध्यम से बताएंगे आज। एक तो हम बताएंगे यहाँ पे हम ऑन स्क्रीन कीबोर्ड के द्वारा, दूसरा बताएंगे गूगल इनपुट के द्वारा, जो कि आसानी से आप हिंदी टाइपिंग कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं होने वाली है। तो चलते हैं और देखते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर हम यहाँ से कुर्ती देव यहाँ से ले लेंगे हम फ़ॉन्ट, ये MS वर्ड है और ऑन स्क्रीन दिखाने के लिए है कीबोर्ड, ताकि आप लोगों को कोई परेशानी नहीं हो। तो यहाँ पर हम देखते हैं और इसमें से हम ये मैंने चेंज कर दिया, कुर्ती देव का फ़ॉन्ट मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैं यहाँ सेलेक्ट कर लिया इसमें, और अब हम जो है यहाँ पे हम करके देखेंगे। थोड़ा फ़ॉन्ट साइज हम बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। ये से कंट्रोल और यह बिग ब्रैकेट को दबाते हैं तो क्या होता है कि फ़ॉन्ट साइज बिग होता है, और उसके बाद अपोजिट साइड दबाएंगे कंट्रोल और बिग ब्रैकेट जो दबाते हैं तो छोटा भी होता है। तो यहाँ देखते हैं, अब हम बार बार सबको दिखा रहे हैं हम। जैसे कि हम देख रहे हैं ऑन स्क्रीन कीबोर्ड जो है, इस कीबोर्ड पे देखते हैं एस्केप है, टैब है, कैप्स लॉक है, शिफ्ट है, FN है, कंट्रोल है, अल्ट बटन है। इसके बारे में पिछले क्लास में भी बताया गया है, मैं इसका वीडियो है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे होम है, इंड है, इंसर्ट। तो जैसे कि यहाँ पे हमको हिंदी टाइपिंग सीखना है तो हिंदी में सबसे पहले जानना पड़ेगा। कुर्ती देव से करते हैं तो हमको जानना पड़ेगा Q से क्या आता है, W से क्या आएगा, E से क्या आएगा, तो हमें ये जानना होगा। तो जैसे देखते हैं Q, तो Q से क्या आएगा, तो यहाँ से Q अगर कैप्स लॉक ऑन रहेगा तो ये क्या आएगा, ये फो आ जाएगा। अगर कैप्स लॉक ऑफ रखेंगे तो क्या आएगा, Q से या आउट कर आएगा। W से क्या आएगा, ध्रुव कर आएगा। चलिए इसको मैं स्पेस लेके दिखाता हूँ, ये इस तरह से आ जाएगा। ई से क्या आएगा, ई से मो आ जाएगा। तो अगर हमको आधा मो लेना है तो शिफ्ट दबाएंगे, शिफ्ट दबा कर रखेंगे और फिर ई दबाएंगे शिफ्ट दबा करके, तो आधा मो आ जाएगा। जब आर है, आर से क्या आएगा, आर से तो आ जाएगा। आधा तो लेना है तो शिफ्ट दबा करके आर दबाते हैं तो आधा तो आएगा। टी देखिए, टी से जो होता है, आधा जो लेना है तो शिफ्ट टी दबाएंगे तो आधा जो होगा। वाई से होगा, वाई से क्या होता है, लो होता है वाई से, और शिफ्ट दबाएंगे तो क्या होगा, आधा हो जाएगा। इसी प्रकार आई से क्या आएगा, आई से पो होता है, आधा पो लेना तो शिफ्ट दबाएंगे। ओ से क्या होगा, वो होता है। पी से क्या होता है, चो होता है। ए से क्या होगा, चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट है कैप्स लॉक नीचे ए से क्या होगा, अनुस्वार होता है। अगर शिफ्ट दबा के लेंगे, ए शिफ्ट दबा के ए दबाते हैं तो क्या आएगा, ये पूर्ण विराम आएगा। उसके बाद एस से आयकार होता है, जैसे एस से होगा आयकार। अगर शिफ्ट दबा करके एस दबाते हैं तो डबल एकार हो जाएगा। डी से को हो जाएगा, आधा को लेना है तो शिफ्ट दबा कर रखेंगे और डी दबाते हैं तो आधा को होगा। उसी प्रकार एफ से क्या होगा, हर्षिकार होगा, और शिफ्ट एफ दबाएंगे तो क्या आएगा, आधा थो आता है। अब पूरा थो करने के लिए क्या करेंगे, हम उसके लिए के दबाएंगे तो ये क्या होगा, तो शिफ्ट एफ से क्या आ गया, थो आ गया। जी से क्या होगा, हो, आधा हो लेना है तो शिफ्ट दबाएंगे। उसके बाद एच से क्या होगा, दीर्घिकार होगा, और उसके बाद शिफ्ट दबा करके अगर एच दबाते हैं तो क्या होगा, भो आएगा, आधा भो। जे से क्या होता है, रो होता है, और स्रो लाना है तो शिफ्ट दबा के जे दबाएंगे, स्रो होगा। के से क्या होगा, के से आकार होता है, शिफ्ट दबाते हैं और के दबाते हैं तो ग्यों आता है। उसके बाद एल से क्या होगा, एल से लो होगा। एल से क्या होता है, एल से सो लिखते हैं, जैसे कि यहाँ दिखाया गया है। उसके बाद है कॉलन, उसका कॉलन है, कॉलन से क्या होगा, यो आता है। कॉलन से शिफ्ट दबाएंगे तो शिफ्ट दबा कर शिफ्ट दबाते हैं, उसके बाद कॉलन दबाते हैं तो रू आएगा, जैसे रुपया लिखना है। उसके नेक्स्ट बटन जो है दबाते हैं तो आधा सो आता है, कंट्रोल जेड दबाते हैं आधा सो आता है। अगर शिफ्ट दबाते हैं पूरा सो लिखना है तो के दबा देंगे यहाँ पे। उसके बाद है अगर शिफ्ट दबा करके अगर इसको दबाते हैं तो क्या आएगा, शिफ्ट जेड दबाते ये सो मूर्धन्य सो आएगा। तो पूरा लिखना है तो के दबा देंगे तो ये क्या हो गया, पूरा सो हो जाएगा। नीचे है इंटर, तो नीचे आता है इंटर दबाते हैं, ये बटन नीचे आना है तो इंटर दबाए, नीचे आ गए। उसके बाद जेड से क्या होता है, जेड से क्रो, जैसे क्रो लिखते हैं, जैसे को लिखे, डी से को हो गया, क्रो लिखना है, फिर यहाँ पर जेड दबाएंगे तो क्या क्रो हो जाएगा। जैसे क्रम संख्या लिखना है तो क्या लिखेंगे, डी से क्या होता है,
डी से को हो गया और उसके बाद जेड दबा दिए, उसका ई दबा दिए, क्रम हो गया इस प्रकार से। उसके बाद एक्स से गो होगा, आधा को लेंगे, शिफ्ट दबाते हैं और एक्स दबाएंगे तो आधा गो हो जाएगा। उसके बाद है सी से क्या होता है, सी से बो होगा और शिफ्ट दबा करके सी दबाएंगे तो आधा। तो सीधा फंडा है इसका। अगर हम सीधा लिखते हैं तो पूरा आता है, शिफ्ट दबाते हैं तो आधा आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है भी से क्या आता है ओ, और शिफ्ट दबा करके अगर शिफ्ट दबाते हैं उसके बाद हम अगर भी दबाते हैं तो टो आता है। उसके बाद बी से क्या होगा, हर सही होगा, और शिफ्ट बी से क्या होगा, ठो होगा। एन से क्या होता है, एन से होगा दो, और उसके बाद क्या शिफ्ट दबाते हैं उसके बाद एन दबाते हैं तो छो हो जाएगा। एम से क्या होगा, उसके एम से हर सऊ हो जाएगा, उसके बाद शिफ्ट दबाते हैं और एम दबाते हैं तो डो हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे है ये कोमा भी है, ये देखिए यहाँ पे दबाते हैं डायरेक्ट तो ए होगा, और शिफ्ट दबाते हैं उसके बाद हम अगर इसका प्रयोग करते हैं तो ढो आ जाता है। उसके बाद है नेक्स्ट है ये देखिए, इस बटन का प्रयोग क्या है, अगर हम ये बटन दबाते हैं तो क्या आधा नो आ गया, पूरा नो करने के लिए किए दबाएंगे तो पूरा हो जाएगा। नेक्स्ट है उसके बाद अगर हम शिफ्ट दबा कर इस बटन का यूज करते हैं तो झो आ जाता है। उसके बाद ये है नोट ऑफ इंट्रोगेशन का जो सी सिंबल यहाँ पे है, इसको दबाते हैं तो क्या आएगा, ये क्या आ गया, धो आ गया, आधा धो हो गया। उसके बाद शिफ्ट दबा के अगर दबाते हैं तो क्या घो हो जाएगा। जैसे लिखना घर लिखना है तो क्या करेंगे, घर लिखना है तो इसे इंटर दबा कर नीचे आए, घो लिखना है तो कैसे करेंगे, हम शिफ्ट दबाएंगे, शिफ्ट दबा करके उसके बाद हम क्या करेंगे, ये बटन जैसे ही दबाते हैं घो हो गया। उसके बाद किए दबाते हैं तो पूरा हो गया घो। रो लिखना है, जे से रो होता है तो घर हो गया। जाना है, टी से बताए, टी से जो होता है, के से आकार हो गया, यू से क्या हो गया, यहाँ नो हो जाएगा, फिर आकार हो गया, जाना हो गया, घर जाना। स्पेस दबाएंगे तो इसका बीच में गैप आ जाएगा। अब है लिखना है तो है कैसे होगा, उसके लिए क्या होगा, जी से हो बताए थे, जी से हो, उसके बाद शिफ्ट दबाएंगे और एस दबाएंगे तो ये आ गया। उसके बाद शिफ्ट दबाएंगे और ये दबाएंगे तो पूर्णविराम भी हो गया। इस तरह से हम लिख सकते हैं। इससे क्या होगा, अब देखिए ये स्पेस है, स्पेस से क्या होता है, ये जो है इसके बीच में स्पेस डालना है तो क्या करेंगे, ये स्पेस बटन दबाते हैं तो स्पेस आ गया, इसके बीच में जगह आ गया इसके बीच में। और इससे क्या होगा, जगह को अगर ये इस स्पेस को मिटाना है तो बैक स्पेस दबाएंगे, इसको बेल तो बैक स्पेस को दबाएंगे तो बैक हो गया, स्पेस खत्म हो गया इसके बीच का। इंटर तो बता ही दिए, इंटर ये जो कर्सर है नीचे लिखना है तो इंटर दबाते हैं तो नीचे से फिर हम टाइप करना शुरू करते हैं। उसके बाद अब ये डिलीट है, डिलीट जो है बैक, अगर बैक मिटाना है तो ये बैक पे प्रयोग करेंगे। डिलीट दबाना है तो अगर कर्सर यहाँ रहेगा, इसके आगे का अक्षर जो उसको मिटाना है तो डिलीट प्रयोग करेंगे तो उसके आगे के अक्षर को मिटा देगा। इस प्रकार से मिटा देगा। अब इसी में होम इंड है, अगर ये कर्सर जो लास्ट में है होम किए तो शुरू में आ गया, इंड करेंगे तो लास्ट में चला जाएगा। इसका प्रयोग हो गया, होम इंड का प्रयोग हो गया। उसके बाद है प्रिंट स्क्रीन कैसे करते हैं, तो विंडो बटन दबाते हैं और प्रिंट स्क्रीन दबाते हैं तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेता है। तो ये तो हिंदी बता रहे थे, तो अगर जान जाएंगे इसका पूरी तरह से कि आर से क्या होता है ये, उसके बाद के डब्ल्यू से क्या होगा, ई से क्या होगा, इस तरह से हम अगर जान लेते हैं हिंदी उसका तो हम आसानी से टाइप कर पाएंगे। दूसरा है गूगल इनपुट अगर डाउनलोड कर लेते हैं, और ये जो है ये ऑन स्क्रीन कीबोर्ड जो है ऑलरेडी कंप्यूटर में रहता ही है। अगर किसी को नहीं पता है तो यहाँ जाएंगे और सर्च करेंगे इसमें जा करके ऑन स्क्रीन, हर कंप्यूटर में होता है ऑन स्क्रीन कीबोर्ड, जैसे ही टाइप करेंगे वो आ जाता है। आप यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ पे इस तरह से हम इसको प्रयोग कर सकते हैं। अगर हम चाहते हैं कि हम कीबोर्ड वहाँ ले आएँ स्क्रीन पर उससे ही टाइप करें तो इसे हम कर सकते हैं। तो ऐसा साइंस टाइप हो रहा है यहाँ पे, समझ भी गए होंगे आप लोग। उसके बाद अगर हमको नहीं पता और अगर हम चाहते हैं कि आसानी से हो जाए, जैसे कि आजकल मोबाइल सब में प्रयोग करते हैं हम लोग कि इंग्लिश लिखे स्पेस दबाए और हिंदी हो गया, तो गूगल इनपुट अगर आप में कंप्यूटर में डाउनलोड है, अगर डाउनलोड नहीं है तो डाउनलोड कर लीजिए गूगल इनपुट। और उसके बाद उसको क्या करना है, गूगल इनपुट डाउनलोड करने के बाद
एडिटिंग कर लेना है। जैसे कि इसमें लोड है इसमें ऑलरेडी, तो उसके लिए हम अगर जाना है तो क्या करेंगे, अल्ट और शिफ्ट दबाते हैं तो वो चेंज हो गया। यहाँ देखिए ये आ गया गोल इनपुट हम जैसे लोड किए हैं। तो अब हम लिखेंगे इंग्लिश में तो वो हिंदी है। जैसे कि हम राम लिखते हैं, राम घर जाता है तो RAM लिख दिए और स्पेस दबाएंगे, राम हो गया। घर GHAR घर, JATA जाता है। जैसे इंग्लिश में लिखते हैं उस तरह लिखेंगे और वो हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये कैसे हुआ, तो ये हम अल्ट शिफ्ट से प्रयोग करना, अल्ट शिफ्ट दबाएंगे तो पुनः फिर से अल्ट शिफ्ट दबा दिए, फिर कुर्सीदेव में आ गए। कुर्सीदेव में आने के लिए तो फिर तो यही प्रयोग करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर राम लिखते हैं राम, यहाँ तो J से होगा J, अगर कैप्स लॉक ऑन है तो स्लो हो जाएगा। अगर उसके बाद अगर कैप्स लॉक ऑफ रहेगा तो J दबाएंगे तो रो हो जाएगा। ये कुर्सीदेव में लिखते हैं। जो हम लोग कुर्सीदेव के द्वारा अगर लिखना चाहते हैं तो ये इस तरह से लिखेंगे। हम कुर्सीदेव से लिखना चाहते हैं तो इस तरह से हमको ये याद होना चाहिए, ये कीबोर्ड कि या क्यू से क्या होता है। क्यू से हर्षुकार होगा, कैप्स लॉक ऑन नहीं रहेगा तो अगर छोटा रहेगा तो हर्षुकार होगा, बड़ा रहेगा तो फ होगा। इस तरह से हम देख लेंगे इसमें। इस तरह से हम लिखते हैं, स्पेस दबाते हैं, स्पेस तो स्पेस से ये जगह आ जाता है। अगर यहाँ स्लो आ गया है तो हम Ctrl Z दबाएंगे तो पुनः सही हो जाएगा। इस तरह से होता है। तो गूगल इनपुट भी एक सही हमको लगता है माध्यम है। अगर जो लोग नहीं जानते, नए हैं, तो वो गूगल इनपुट डाउनलोड करके अगर हम सेट कर लेते हैं तो उसके बाद हम टाइप करेंगे तो आराम से टाइप होगा। अल्ट शिफ्ट दबा देंगे, उसके बाद हम टाइप कर सकते हैं। जैसे कि मैं लिखते जाते हैं ऐसा और ऑलरेडी ये होते जाएगा। मैं घर जाता हूँ, इस तरह से मैं लिख रहा हूँ और आता जा रहा है। इतना आसान से हो रहा है ये गूगल इनपुट द्वारा हो रहा है ये। उसके बाद इससे एक और फ़ायदा है, अगर अल्ट और शिफ्ट दबाते हैं, अगर इंग्लिश में हम टाइप करना चाहते हैं, इंग्लिश अगर यहाँ फ़ॉन्ट है, यहाँ पे अगर इंग्लिश फ़ॉन्ट है, अगर ये इंग्लिश फ़ॉन्ट है तो इसमें क्या होता है कि इंग्लिश भी लिख सकते हैं। जैसे कि इंडिया लिखे यहाँ पे हम, फिर हम हिंदी लिखना है तो फिर हम अल्ट शिफ्ट दबाएंगे तो फिर हिंदी में कन्वर्ट हो गया। अब फिर लिखना शुरू कर देंगे। ये यूनिकोड बोलते हैं इसको हम, ये फिर हिंदी हो गया। फिर यहाँ पे टाइप करना शुरू कर देंगे। इंडिया लिखना तो इंडिया INDIA, जैसे इस पर दबाते हैं इंडिया लिखा गया। और फिर इंग्लिश लिखना है तो फिर यहाँ पर हम अल्ट शिफ्ट दबाएंगे तो इंग्लिश आ गया। और जैसे लिखे भारत लिखे, भारत लिख दिए हैं तो ये नहीं होगा, इंग्लिश में हो गया। और इसको हिंदी में लिखना है तो क्या करेंगे, अल्ट शिफ्ट दबाएंगे और कन्वर्ट कर दिए हिंदी में। और यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, भारत लिखते हैं BHARAT, जैसे लिखे तो ये हिंदी हो गया। ये देखिए हो गया हिंदी। तो ये दोनों माध्यम से हम अब जैसा भी अच्छा लगे, अब हम गूगल इनपुट का प्रयोग करके भी हम हिंदी लिख सकते हैं। और अगर कीबोर्ड है तो कीबोर्ड से भी लिख सकते हैं हम इस तरह से। जो कि कीबोर्ड बता दें, कीबोर्ड पे हम पेज डाउन, पेज अप, पेज डाउन तो पता ही है। पेज के ऊपर जाना है तो पेज अप हो गया, नीचे आना तो पेज डाउन हो गया। उसके बाद हेल्प, तो अगर किसी के बारे में जानना है तो हेल्प प्रयोग करते हैं। इंटरेस्ट नीचे आते हैं, ये तो नंबर की है, 1 2 3 4 लिखना है तो ये हो गया। और उसके बाद नंबर की, उसके बारे में ऊपर जो है ये नंबर की है, ये देख रहे हैं, ये नंबर की है जो है, ये 1 हो गया। इसके ऊपर में जो ये सिंबल है इसको लेना है तो शिफ्ट दबाएंगे तो ये सिंबल आएगा इस तरह से। ये देखिए ये 2 हो गया। इसके ऊपर जो है ये लेना है ये @ तो हम शिफ्ट दबा करके इसको दबाएंगे तो आ जाएगा @ इस तरह से हम लिख सकते हैं। इस तरह से हम, तो हमें लगता है कि हिंदी का क्लियर हो गया होगा कीबोर्ड। तो अगर आप लोगों को अच्छा लगे और या कोई भी डाउट हो तो आप हमको कमेंट करके पूछ सकते हैं, ताकि फिर हम उससे आपको क्लियर करने का प्रयास करेंगे। और जो लोग इसको नए जुड़े हैं या देखे हैं तो प्लीज़ इसको लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक यू। आज क्लास में बस इतना ही, और आगे क्लास में और भी अच्छा ज्ञान दूंगा मैं। तब तक के लिए थैंक यू।